आते ही मिलेगी। वो भैया बुला रहे हैं तुम्हें। फोटो कट भैया। भैया बुला रहे हैं। क्या कहना भैया से कह दो। क्या कहना भैया से कह दो तुमने। क्या खांसी आ रही है? क्या आ रही है बेटा? बोलो तुम बताओ क्या क्या शिकायत है इसे? खांसी और बुखार है यार बस। खांसी और बुखार आ रहा है। 8 दिन हो गए। 8 दिन। अभी कितनी राहत मिली है इसको? दवा दिलवाई? हाँ दवा कितनी राहत है इसको? तो आ रहा था। कैसे? अब विशेष ध्यान रखना इस बात का। आज सभी को भी बता दे रहे हैं। इसके बाद में सबसे पहले यही है कि किसी भी बच्चे को खांसी हो, जुकाम हो, या कहते हैं लोग आगों को, बड़े बड़े लोगों को मोती जरा भी हो जाता है। मोती जरा जानते हो आप लोग? मोती जरा, पीलिया या अन्य रोग बच्चों को जैसे हो जाता है, जैसे पसली चलना। पसली जानते हो? सांस। अगर डॉक्टर पर जाओगे तो अधिक से अधिक डॉक्टर तुम्हें जो है बीमारी बता देगा और उस पर अधिक से अधिक पैसा लगने की क्षमता, क्योंकि आप लोग तो या कोई भी इतना जानता तो नहीं है कि डॉक्टर की दवा है क्या, कितनी है कितनी नहीं है। डॉक्टर पर इलाज कराओ, मत जो तुम्हारी 10,000 या 5,000 में होगी वो 1,000 रुपये या 500 में ही काम हो जाएगा, क्योंकि बिक्री वो ज़्यादा नहीं कर पाएगी। जो ज़्यादा परेशानी करती है ना चीज़ उतनी नहीं कर पाएगी। जिस प्रकार से आप लोगों ने देखा यहाँ पे आ रहे हो आप लोग, बड़े लोग तो बोल देते हैं, समझदार व्यक्ति होते हैं। जैसे किसी की सूजन आ गई, किसी के सर में दर्द हो रहा है तो तुरंत आराम मिला, उस दिन के नहीं मिला आप लोग। तो बस उसी प्रकार से ही ये बच्चे तो बोल नहीं पाते हैं, बच्चे तो अनबोल रहते हैं। तो ये जानकारी ले लो कि खांसी है, जुकाम है या दस्त। आपने दस्त वगैरह भी देखे होंगे सब लोगों ने। दस्तों के बारे में भी विशेष ध्यान रखना। दस्त अगर लग गए ना, बच्चे की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो दस्तों के बारे में भी जो बताएं, ये ना सोचें कि दस्ते के बारे में बाबा को ना बताएं, दस्तों के बारे में बताएं, हर चीज़ के बारे में बताएं। इसके बाद डॉक्टर पे आप चले जाएं, दवा करा लो, सस्ते में निपट जाओगे। फिर शाम को अपनी रिपोर्ट दे दो कि कितना आराम है और कितना आराम नहीं है इसमें। इसके बाद में जो है फ्री हो जाओगे आप। और जहाँ तक है तहाँ तक जो है 90% आराम ही आपको मिलेगा। इस बात में विशेष ध्यान रखना है। पूरा गड़बड़ खराब